Good afternoon, everyone, and welcome to another Max Doc Talk. Today at World Stroke Day, we have with us Dr. Sanjeev Dua, Senior Director Neurosurgery at Max Institute of Neuroscience here at Max Super Speciality Hospital, Patparganj. Hello and welcome, Doctor. Thank you for joining us. Thanks for calling me for this. It's a privilege to be here. So, Doctor, today we are celebrating World Stroke Day. It's not much to celebrate, but it's more to educate everyone out there about stroke, because many people don't even understand stroke. So here we have a few questions for you that we would like you to answer and explain it to our audience. I hope I can do some justice to this. Thank you, Doctor. So we will begin with our first question. Can the brain heal itself after a stroke? And can a person live a normal life after it? Stroke is a very, very varied term, or a very all-encompassing terms. What a lot of people understand by stroke is a person having suffered stroke is probably incapacitated for life, is not able to move one or other limbs, is not able to speak, or maybe have some other significant disabilities. Apart from these major aspects of stroke, there are certain strokes which are far more common, far minor strokes, where people before they suffer a major one have warnings, which are often known as transient ischemic attacks or persistent deficits, which are not very significant. Now, the brain is such that it has got a lot of neural plasticity. That is, it can, some parts of the brain can take over the functions which have been lost by either significant rehabilitative work or by training the brain to take over those functions. But that doesn't happen all the time. One has to recognize that the brain cells once lost will not regenerate, and it is for the other cells of the brain to take over those functions. And all the brain cells have been usually designated to perform certain tasks, and to take over a task of another brain cell is not easy, and even with training becomes very difficult. So keeping this in perspective, the best way to deal with stroke is not to let it happen at all and try to prevent it. Or if it is not prevented, to be able to catch it in time before the damage becomes irreversible. With these two tenets, if we work on the stroke, we'll probably have a good outcome, and it will not be as dreaded a disease as it is today. Thank you, Doctor. Doctor, hamara dusra question ye hai ki stroke kitni der tak rehta hai aur ek insaan ko stroke se recovery karne ke liye kitna time lagta hai? Stroke कितनी देर रहता है, देयर इज नथिंग लाइक कितनी देर रहता है. एक बार स्ट्रोक हो गया तो हमारे पास विंडो जो उसको ठीक करने का, रिवर्स करने का, अमूमन जिसे रूल ऑफ द थंब कहते हैं 3 घंटे या 4.5 घंटे के करीब होता है. अगर हम उस दौरान में जो मैकेनिज्म हुआ है, जो खून का दौरान बंद हुआ है, उसको खोल लेते हैं, तो हमारे पास रिकवरी विंडो पीरियड बढ़ जाता है. ये एक तरह के स्ट्रोक है. दूसरे तरह के स्ट्रोक वो होते हैं जिसके अंदर खून की नस फट जाती है और ब्रेन के अंदर ब्लीडिंग हो जाती है. वो एक ऐसा स्ट्रोक होता है जिसके अंदर हमें ब्लड निकालना लाइफ सेविंग अक्सर हो जाता है, कि अगर वो नहीं निकालेंगे तो मरीज़ की जान चली जाती है, क्योंकि उसका प्रेशर ब्रेन का इतना बढ़ जाता है. दैट उसके बाद हमारे लिए मेन पर्पज़ ये नहीं रहता कि कितनी डेफिसिट होगी, हमारा मेन पर्पज़ होता है उसकी जान बचे, और वो भी हमें इंटरवीन करना पड़ता है उस ब्लड को निकालने के लिए. और थर्ड तरह के स्ट्रोक ऐसे होते हैं जैसे कि जिसे हम सबरेक्टल हेमरेज कहते हैं. खून की नस ख़राब होती है, थोड़ा सा फटती है, एकदम से मरीज़ बेहोश हो जाता है, सर के दर्द में आता है, दौरे होते हैं, हमें मालूम चलता है कि अरे ये तो ब्लीडिंग हो गई, और ये भी मालूम चलता है कि अगर हम इसको अभी नहीं बंद करेंगे तो अगर नेक्स्ट टाइम ब्लीड करेगा तो जानलेवा हो सकता है या सिवियरली डिसेबिलिटेटिंग हो सकता है. तो हम लोग इसको एक दूसरे नज़रिए से देखते हैं, जाँच करके उस नस को, उस जो खून की नाड़ी है जिसके अंदर बलून बना होता है, उसको बंद करते हैं डिफरेंट तरीक़ों से ताकि दोबारा ना फटे. ये तीन मेजर तरह के स्ट्रोक होते हैं जिसके लिए हमें डिफरेंट प्रोटोकॉल्स फॉलो करने पड़ते हैं. जहाँ तक आपका ख्याल है कि रिकवरी कितना टाइम होता है, नॉर्मली पर्सन फ्रॉम स्ट्रोक का मैक्सिमम रिकवरी पीरियड जब सूजन ख़त्म हो जाती है उसके बाद लगभग 6 से 8 हफ्ते होता है फास्ट रिकवरी. उसके बाद स्लो रिकवरी लगभग साल भर तक चलती रहती है. और एक बार रिकवरी होना बंद हो जाए और पेशेंट का स्टेटस वही स्टैटिक स्टेटस बना रहे 6 महीने के लिए, तो उसके बाद हम रिकवरी एक्सपेक्ट नहीं करते हैं. डॉक्टर, हमारा तीसरा सवाल रिकवरी से ही है कि हाउ लॉन्ग डू पेशेंट्स हैव टू बी हॉस्पिटलाइज्ड, क्या वो घर पे बेटर रिकवरी कर सकते हैं? मेजर स्ट्रोक के बाद में हॉस्पिटलाइजेशन अमूमन
सात से दस दिन तो रहता ही है, उसके अंदर या तो पेशेंट रिकवर करना शुरू कर देता है तीन दिन के बाद में, या वो रिकवर नहीं करता और वर्सन करना शुरू कर देता है। अगर वर्सन करता है तो हमें कभी कभी सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, उसके अंदर फिर लॉन्ग स्टे अप टू 3 वीक्स हो जाता है। जिसके अंदर रिकवरी प्रोग्रेसिवली होती है तो नॉर्मली हम 8-10 दिन के बाद में उसको घर भेज सकते हैं, स्पेशली इस्कीमिक स्ट्रोक के अंदर जहाँ की खून का दौरान कम हुआ होता है। जो हेमरेजिक स्ट्रोक होता है जिसके अंदर खून की नस फटती है और ब्रेन में क्लॉट बन जाता है जो निकालना पड़ता है, तो हमारा हॉस्पिटल स्टे बढ़ के लगभग 2 से 2.5 हफ्ते तक हो जाता है। हम यूजली चाहते हैं ऐसे पेशेंट जब वो थोड़े से फिट हो जाएं, वो जितना जल्दी घर के एनवायरनमेंट में या नोन एनवायरनमेंट में पहुंच जाएं, उनकी रिकवरी पैटर्न थोड़ा सा बेहतर हो जाता है। उसका रीज़न ये होता है कि जो ब्रेन है वो एक्सटर्नल स्टिमुलस पे काम करता है, जो बाहर से स्टिमुलस मिलते हैं, और जो जान पहचानी स्टिमुलस होते हैं आदमी के घर का एनवायरनमेंट होता है, वो ब्रेन के वो सेल्स किंडल करते हैं, उनको स्टिमुलेट करते हैं जिससे उनकी याददाश्त बनी होती है। तो रिकवरी पैटर्न थोड़े से डेफिनेटली बेहतर हो जाते हैं अगर उनका एनवायरनमेंट उनका फेमिलियर एनवायरनमेंट हो तो। थैंक यू डॉक्टर। डॉक्टर आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर हाउ लॉन्ग शुड अ स्ट्रोक पेशेंट टेक अ ब्रेक फ्रॉम वर्क? स्ट्रोक पेशेंट को अपना जो ब्रेक फ्रॉम वर्क है वो एज इट इज़ नॉट अ कम्प्लीट ब्रेक, उसको विदिन हिज लिमिटेशंस जितना जल्दी वो अपना काम शुरू कर सके, कुछ काम शुरू कर सके, उसको कर देना चाहिए। और जैसे जैसे उसके लिमिटेशंस कम होते चले जाएं, रिकवरी पैटर्न होता चला जाए, वो उतना काम और अपना बढ़ा सकता है। हाँ, कुछ लोगों को ऐसा है जैसे कि फिजिकल काम ज़्यादा करना पड़ता है, मैकेनिकल काम करना पड़ता है, दोनों हाथों से काम करना पड़ता है, फाइन काम करना पड़ता है, शायद वो काम ना कर सके तो उसको अपना वोकेशन या काम का तरीका या काम को बदलना पड़ता है। ये नहीं करना चाहिए कि हमको ये काम नहीं कर सकते तो हमको काम ही नहीं करना है। मोमेंट ही स्टार्ट्स गोइंग एंड डूइंग अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ वर्क विदिन हिज लिमिटेशंस, प्रॉबेबली हिज रिकवरी पैटर्न्स स्पेशली इन टर्म्स ऑफ हिज कॉग्निटिव फंक्शंस, हिज डिप्रेशंस एक्सेट्रा, वो बहुत जल्दी और बहुत बेहतर ठीक हो जाते हैं। थैंक यू डॉक्टर। डॉक्टर, हाउ कैन समवन रिकवरिंग फ्रॉम अ स्ट्रोक बी मोटिवेटेड? सबसे बड़ा मोटिवेशन ये होता है, सबसे पहला तो जब शुरू में मरीज को स्ट्रोक होता है और वो इस बात को जान ले रहा है कि उसको कुछ कमज़ोरी आ गई है, तो पहला तो वो सोचता है ये रिकवर हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। और क्योंकि शुरुआत में कुछ रिकवरी होती भी है तो उनको काफ़ी होप लगती है, पर जैसे जैसे समय बीतता है और वो रिकवर नहीं करते हैं, उस समय डिप्रेशन सेट इन करता है और पेशेंट अपनी रिकवरी की मोटिवेशन खो देता है। इस स्थिति में हमें उसको मेंटली स्ट्रांग बनाना बहुत ज़रूरी होता है, ये मोटिवेट करना कि ये थोड़ी डेफिसिट है, तुम इसको ओवरकम कर सकते हो, तुम मेहनत करोगे तो इसके यू कैन वर्क अराउंड इट, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम ये सब करते हैं और स्पेशली हम उनको उन लोगों को दिखाते हैं, मिलाते हैं जो कि स्ट्रोक सफरर्स हैं और जिन्होंने अपनी डेफिसिट को ओवरकम किया है और उसके बाद वो दे मूव्ड ऑन इन लाइफ एंड आर मेकिंग अ वेरी यूजफुल कॉन्ट्रीब्यूशन टू द सोसाइटी, तो उनका मोटिवेशन डेफिनेटली और बढ़ता है। कभी कभी हमें फार्माकोलॉजिकल हेल्प, ड्रग्स का हेल्प लेना पड़ता है टू कम्बैट देयर डिप्रेशन, टू कम्बैट देयर लैक ऑफ यू नो मोटिवेशन और देयर और व्हाट दे फील इज दैट दे कैन नॉट डू एनीथिंग टू बूस्ट देयर कॉन्फिडेंस। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ साइकोलॉजिकल स्किल्स एंड मेडिसिनल स्किल्स विच हैव टू गेट देम बैक ऑन द रोड। थैंक यू डॉक्टर। और नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बहुत लोगों को ये गलत फहमी है या फिर उनको ये डाउट है कि क्या कोई स्ट्रोक के बाद दोबारा चल सकता है, एंड वॉट इज द बेस्ट पोस्ट स्ट्रोक एक्सरसाइजेस? लाइक आई सेड, स्ट्रोक के बाद में अमूमन लोग चल पाते हैं, थोड़ा सपोर्ट चाहिए होता है, थोड़ा सा उनको पहले फिजिकल सपोर्ट किसी आदमी का, किसी व्यक्ति का, फिर उनको शायद किसी पोस्ट्स का, स्टिक्स का, डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रेसेस का सपोर्ट के साथ में अब चल पाते हैं। उनको हम से कंप्यूटर कंट्रोल्ड ब्रेसेस भी अवेलेबल हैं आजकल जो उनको काफ़ी हेल्प करते हैं। तो इट मे नॉट बी पॉसिबल फॉर हिम टू वॉक, एम्बुलेट एज फास्ट एज गुड जैसे वो पहले करता था, बट अपने काम करने लायक चलना वो ज़रूर सीख सकता है दोबारा से, और विद लिटिल बिट ऑफ सपोर्ट ही कैन डू इट, स्पेशली विद द न्यूअर टेक्नोलॉजीज दैट आर अवेलेबल टू अस जो उनको लेग को सपोर्ट कर लेती हैं, ब्रेस कर लेती हैं, थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन दे पाती हैं उनके सहारे से। डॉक्टर, कौन से एक्सरसाइजेज लोगों को करनी चाहिए स्ट्रोक के बाद? अगर जो शुरू में कर सकते हैं एक्सरसाइज, वॉकिंग उनके लिए मुश्किल होती है, साइकिलिंग शायद थोड़ी सी आसान होती है, तो साइकिलिंग ज़रूर कर सकते हैं। और जो आदमी स्विमर है या स्विमिंग कर सकता है
उसको मुश्किल ये होती है कि वो हाथ बाय दोनों हाथ और दोनों पैर से स्विमिंग करने कर सकता है, तो शैलो वाटर में वाटर एक्सरसाइजेज जहाँ पे ऑफ लोड हो जाता है वेट आदमी का, वो शायद बेहतर कर पाता है और पावर रिगेन कर पाता है. नॉट स्विमिंग बट एक्सरसाइजेज विद इन एनवायरमेंट ऑफ ऑफ लोडेड वेट दैट इज इन साइड वाटर, दे आर ऑल्सो वेरी गुड. नहीं डॉक्टर, डॉक्टर अब हम आएंगे प्रिवेंशन के थोड़े से मिथ्स पे. क्या एस्पिरिन लेने से और ज़्यादा पानी पीने से स्ट्रोक प्रिवेंट हो सकता है? पानी पीना इज डेफिनेटली वेरी गुड. कुछ तरह के स्ट्रोक जो स्पेशली इस्केमिक स्ट्रोक्स होते हैं वो अक्सर ओल्ड एज में डिहाइड्रेशन की वजह से पानी की कम मात्रा से प्रेसिपिटेट हो जाते हैं, तो वाटर कंटेंट हमें लेना चाहिए. ऑन द अदर हैंड ओल्ड एज के अंदर सोडियम के कम होना एक मेजर प्रॉब्लम हो जाता है जो कि मरीज को थोड़ा सा उसके कॉन्शियस लेवल को अफेक्ट करता है. तो हम खाली पानी पिए बिना इलेक्ट्रोलाइट का ध्यान रखे हुए हाइपोनेट्रीमिया करके बैठ जाए तो वो नुकसानदायक होता है. तो इट हैज़ टू बी बैलेंस्ड अमाउंट ऑफ फ्लूइड इनटेक जो थोड़े से इलेक्ट्रोलाइट्स को भी इंक्लूड करता है. सेकेंड चीज़ आपने पूछी एस्पिरिन. एस्पिरिन एक ऐसी दवा है जो कि आजकल बहुत ज़्यादा प्रेवेलेंटली यूज़ हो रही है डिफरेंट चीज़ों के लिए. उसको एम्पेरिकली यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि उसका एक डबल एजेड स्वॉर्ड है. इसके अपने नुकसान भी हैं. स्पेशली क्या होता है कि हार्ट के मरीज हमने अक्सर देखा कि लोग एस्पिरिन खाते हैं, जबकि हार्ट के लिए बहुत अच्छा है प्रिवेंशन के लिए, टू प्रिवेंट कॉरोनरी सिंड्रोम्स. इट्स ऑलमोस्ट अ मस्ट ड्रग. मगर यही दवाइयाँ जब लोग लेते रहते हैं, हम लोग पाते हैं कि उन लोगों का इंसिडेंस ऑफ ब्रेन हैमरेज बढ़ गया है. स्पेशली जिनका ब्लड प्रेशर बड़ा होता है, जो एस्पिरिन या क्लोपाइडोग्रेल या ड्यूअल एंटीप्लेटलेट्स लेते हैं, उनके ब्रेन हैमरेज के इंसिडेंस बढ़ जाते हैं. अब वो एक बार हैमरेज हो गया और आदमी दवाई खा रहा है जो खून पतला करना कर रहा है, तो उनका सर्जिकल ट्रीटमेंट भी मुश्किल हो जाता है बिकॉज सर्जरी के दौरान ब्लीडिंग बढ़ जाती है, खून रुकता नहीं है, तो ये प्रॉब्लम्स हो जाती हैं. तो एस्पिरिन को यूज़ करना चाहिए बहुत जुडिशियसली और जहाँ इंडिकेशन हो, यानी कि जिस मरीज़ के रिस्क फैक्टर्स ज़्यादा हों स्ट्रोक होने के, जिस जैसे पर्सन को एट्रियल फिब्रिलेशन हो रहा है जिनमें स्ट्रोक होता है, या किसी का 30% 40% ज़्यादा कैरोटिड आर्टरी का ब्लॉकेज है, या जिनको ट्रांजिट इस्कीमिक अटैक्स हुए यानी कि छोटा सा टुकड़ा ब्रेन में गया और फिर ठीक हो गया, उनके लिए एस्पिरिन जरूर यूज़ करते हैं लोग, ऑफकोर्स अंडर मेडिकल एडवाइस एंड सुपरविजन. और एम्पेरिकली जनरल पब्लिक को ये दवाई नहीं यूज़ करना चाहिए. गैस्ट्रिक कैंसर के इंसिडेंसेज, हेमरेज के इंसिडेंसेज, पाइल्स में हेमरेज के इंसिडेंसेज एक्सेट्रा, इसकी वजह से बहुत बड़े हुए पाए गए हैं. और इनका सबसे ज़्यादा जो ब्रेन हेमरेज हो जाता है कभी कभी, जो एक डिवेस्टेटिंग और लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन है एंटी प्लेटलेट्स का, वो डेफिनेटली अवॉइड करना चाहिए. थैंक यू डॉक्टर. डॉक्टर व्हाट इज़ द बेस्ट ट्रीटमेंट फॉर अ स्ट्रोक एंड व्हाट मेडिकेशन इज गिवन आफ्टरवर्ड्स? लाइक आई सेड, हेमरेज स्ट्रोक का ट्रीटमेंट अलग है, इस्कीमिक स्ट्रोक का ट्रीटमेंट अलग है और थ्रेटन स्ट्रोक का ट्रीटमेंट अलग है. जैसे इस्कीमिक स्ट्रोक है, इनिशियल ट्रीटमेंट थ्रोम्बोलिटिक 3 घंटे के अंदर या 4.5 घंटे के अंदर मरीज जब आ जाता है तो दवाइयाँ दी जाती हैं ताकि वो जो खून के दौरान बंद हुआ है उसको खोल सकें और स्टार्ट कर सकें. उसके बाद आता है तो और मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी वगैरह ट्राई करते हैं, यानी कि एक डिवाइसेस होती हैं जो कि ब्रेन के आर्टरीज के अंदर जाके क्लॉट को निकाल लेती हैं और खून का दौरान स्टार्ट कर सकती हैं. अगर उसके बाद और लेट आता है तो केवल वो दवाइयाँ दी जाती हैं ताकि स्ट्रोक का प्रोग्रेशन रुक जाए, आगे नाड़ियों में ना हो, और एंटीप्लेटलेट्स वगैरह दवाइयाँ दी जाती हैं. लॉन्ग टर्म इन मरीजों को दवाइयाँ दी जाती हैं ताकि खून जमने की जिनकी टेंडेंसी है उसका पता लगाया जाए. कोई अगर टेंडेंसी मिलती है तो उसके अगेंस्ट दवाइयाँ दी जाएँ, और टेंडेंसी नहीं मिलती है तो एम्पेरिकली दवाइयाँ दी जाएँ जो खून की क्लॉटिंग मैकेनिज्म्स को हेल्प करती हैं ताकि वो क्लॉट ना हो ज़्यादा. तो दीज आर नॉर्मली प्रिवेंटिव मेडिसिंस. जो हेमरेजिक स्ट्रोक्स होते हैं उनके लिए ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है, खून के नस खराब हो तो उसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है, हेमरेजिक स्ट्रोक के अंदर सर्जरी करके निकालना बहुत ज़रूरी होता है. कुछ एरियाज जो कि जैसे कि सेरिबेलम है, पीछे वाला हिस्सा है ब्रेन का, वहाँ अगर ब्लड इकट्ठा होता है तो उसकी सर्जरी लाइफ सेविंग, लिम सेविंग होती है. इमिजिएटली सर्जरी करने के बाद में अगर वो क्लॉट निकल जाता है तो मरीज ऑलमोस्ट 90% रिकवरी हो जाती है उन मरीजों की. तो हर तरह के स्ट्रोक का जो टेलर्ड मैनेजमेंट है वो हमें डायग्नोज करने के बाद ही स्टार्ट करना चाहिए. थैंक यू डॉक्टर. डॉक्टर एक और हम आएंगे मिथ पे कि क्या कॉफ़ी स्ट्रोक पेशेंट्स के लिए सही होता है और क्या खाना पीना उन्हें अवॉइड करना चाहिए स्ट्रोक के बाद? नॉर्मली जिन लोगों का जो खान पान में ट्राइग्लिसराइड्स, फैट अमाउंट, कोलेस्ट्रॉल अमाउंट ज़्यादा बड़ा होता है, उनमें पाया जाता है कि स्ट्रोक का इंसिडेंस थोड़ा ज़्यादा है, तो ये सब चीज़ें डेफिनेटली अवॉइड करनी चाहिए. कॉफ़ी इनटेक बाय इटसेल्फ
जैसे जिनमें ब्लड प्रेशर का है, कॉफ़ी से कुछ लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ता है या कुछ लोगों के एरिथमियाज बढ़ जाते हैं, एटल फिब्रिलेशन बढ़ जाते हैं, उनको डेफिनेटली कॉफ़ी अवॉइड करनी चाहिए। जिन लोगों को ये सब बीमारियाँ नहीं है, दे कैन टेक रेगुलर अमाउंट ऑफ कॉफ़ी विदाउट एनी साइड इफेक्ट्स। डॉक्टर, हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन ये है, एंड ये क्वेश्चन बहुत लोगों के दिमाग में आता है, कैन स्ट्रोक बी क्योर्ड कम्प्लीटली एंड उसके वापस आने के क्या क्या चांसेस हैं? एक बार फिक्स्ड डेफिसिट हो जाए, यानी कि हमारे पास जो डेफिसिट है वो 3 दिन के बाद भी डेफिसिट बनी रहती है और फिक्स डेफिसिट होती है, उनमें 100% रिकवरी अमूमन नहीं होती है। तो हमारा जो मैक्सिमम विंडो पीरियड होता है कि हमें पहले 6-8 घंटे के अंदर जो कर सकते हैं हमें कर लेना चाहिए ताकि डेफिसिट ना हो। एक बार डेफिसिट हो गई, ब्रेन सेल डैमेज हो गए और कुछ ब्रेन सेल डेड हो गए, वो वापस नहीं आएंगे, ये हमको मान लेके चलना चाहिए। एंड डॉक्टर, इसके वापस आने के चांसेस क्या होते हैं? रिकरेंट स्ट्रोक्स बहुत कॉमन है। जो लोग एहतियात नहीं बरतते हैं, जिनको स्ट्रोक हो चुका होता है, उनको हर तरह के लाइफ स्टाइल चेंजेस, एक्सरसाइजेस, वॉकिंग, ब्रीदिंग, वो सब करना चाहिए। अपनी दवाइयाँ रेगुलरली लेनी चाहिए, ब्लड प्रेशर कंट्रोल रखना चाहिए, कोलेस्ट्रॉल का, ट्राइग्लिसराइड्स का कंट्रोल रखना चाहिए, अपने लिवर फंक्शंस, किडनी फंक्शंस को ठीक रखना चाहिए। इन सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए अगर लाइफस्टाइल ठीक रहता है तो स्ट्रोक के इंसिडेंसेस डेफिनेटली घटाए जा सकते हैं। थैंक यू डॉक्टर। हमारा फाइनल क्वेश्चन आज का है कि स्ट्रोक पेशेंट्स, हाउ लॉन्ग डज इट टेक फॉर देम टू रिगेन स्पीच? स्पीच जिन लोगों की पूरी तरह से, दो तरह की स्पीच हम यूजली मानते हैं, एक होती है स्पोकन स्पीच जो हम बोलते हैं, एक होती है अंडरस्टैंडिंग ऑफ द स्पीच, अंडरस्टैंडिंग ऑफ स्पोकन वर्ड और अ रिटन वर्ड। तो हर का कॉम्पोनेंट अलग है, बट जो मैं आपके सवाल से समझ पा रहा हूँ वो आप बोलने की बात कर रहे हैं, जो आदमी बोल पाता है, कब तक नहीं बोल पाता है। कुछ लोग जिनकी बोली बिल्कुल चली जाती है और कोई वर्ड्स नहीं निकाल पाते हैं विद इन द फर्स्ट से 15 डेज और सो, उनकी स्पीच, रिकग्नाइजेबल स्पीच अक्सर नहीं आती है डिस्पाइट स्पीच थेरेपी। जिनकी स्पीच थोड़ी बहुत आती है, कुछ मोनोसिलेबल्स भी बोल पाते हैं, एक दो वर्ड्स बोल पाते हैं, कुछ साउंड्स निकाल पाते हैं, वो स्पीच थेरेपी के हेल्प से इतना ज़रूर कह पाते हैं कि अपनी बात समझा सकें और धीरे धीरे अपने मेन स्ट्रीम में कम्युनिकेशन कर सकें। थैंक यू डॉक्टर। डॉक्टर, दैट वॉज रियली रियली हेल्पफुल। आई होप हमारे ऑडियंस को आज बहुत चीज़ें समझ में आई कि स्ट्रोक होता क्या है एंड उसके बाद भी लाइफ रिकवरी, रिहैबिलिटेशन एंड डूज एंड डोंट्स के बारे में हमने बहुत बताया। सो गाइज, आई वुड लाइक टू टेल यू, आपके पास जितने भी क्वेश्चंस हैं आप कमेंट सेक्शन पे जाके वो सब लिख सकते हैं, एंड आपके स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है उस पर आप डॉक्टर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डॉक्टर, आज वर्ल्ड स्ट्रोक डे है, आप ऑडियंस को अपनी तरफ से क्या और मैसेज देना चाहेंगे? Once a stroke, always a stroke. So the best way is do not let it happen. Do not let it happen and do not let it happen. That was amazing. Thank you for that message. I hope हमारे viewers को आज बहुत अच्छा लगा हो and हम अगले Max Doc Talk के साथ आपके आएंगे. Please हमारे page को follow कीजिए, subscribe कीजिए and we'll see you next time. Thank you very much.